आज की कविता हमारे समाज के ऊपर है, जिसका चित्रण मैंने एक गांव के तौर पे किया है कि हर कोई इसे खुशहाल मानता है, लेकिन खुशहाली के पीछे छिपी कड़वी सच्चाई के बारे में कोई बात नहीं करता। लोग हंसते हैं, कहते हैं बड़ी खुशहाली है, लेकिन कुछ दर्दनाक कहानियाँ चुपचाप समाज के कोनों में दबी पड़ी है और आए दिन नई नई कहानियाँ दबती जा रही है। यह कविता समाज के इसी अजीब सी दोहरी हकीकत को बयां करती है, जहां बाहर से सब अच्छा लगता है, लेकिन अंदर ही अंदर एक गहरा तनाव दफन है। बड़ी खुशहाली में अपना गांव है, ना कोई भेदभाव यहाँ, ना ही कोई तनाव है। एक खुशहाल सा गांव है कहीं पर इस आज़ाद देश में, जो तरक्की का परिचय देता है अपने परिवेश से। सड़कें साफ सुथरी है और गांव हरियाली से भरा है। कच्चे घर अब पक्के के हो गए हैं, गैस चूल्हे पर ही खाना बनता है, बिजली दिन रात रहती है, शौचालय की भी हर घर में व्यवस्था है, स्कूल और अस्पताल की भी अच्छी ख्याति है, लड़के ही नहीं लड़कियां भी स्कूल जाती है। पर आज एक गरीब दंपत्ति की कहानी मेरे कानों तक आई। किसी बच्चे ने अपने भोलेपन में सुनाई, बेचारे की ज़मीन मार ली गई और पत्नी की इज्जत भी लूटी गई। घर वालों ने फटकार लगाई, फिर हंसते हुए बोले, है ऐसा कुछ नहीं है जी, फिल्मों का असर पड़ा है, पागल अनाप शनाप बक रहा है। बड़ी खुशहाली में अपना गांव है, ना कोई भेदभाव यहाँ, ना ही कोई तनाव है। गांव के किसी कोने में एक बूढ़ी माँ रहती है। गांव के किसी कोने में एक बूढ़ी माँ रहती है। परिवार में कोई नहीं है उनके, किसी तरह गुजारा करती है। एक रोज़ वो मेरे पास आके बोली, बेटा यहाँ से निकल जाओ, यहाँ आए दिन हत्याएं होती है। 4 दिन पहले ही एक प्रेमी जोड़े को ऊंच नीच के नाम पर मार दिया गया और किसी ने उनका अंतिम संस्कार भी नहीं किया। लोग कहते हैं पागल हो गई है बुढ़िया, कुछ से कुछ बड़बड़ाती है। बड़ी खुशहाली में अपना गांव है, ना कोई भेदभाव यहाँ, ना ही कोई तनाव है। कोई अपनी जुबान नहीं खोलता, पर पता सबको है कि इन साफ सुथरे सड़कों के नीचे जात पात के दंगों में मरने वालों की लाशें दफन है। गांव में दो दो ईश्वर के घर है, जाति पर भेदभाव होता भयंकर है। खुशहाली का यह कैसा स्तर है, खुशहाली का यह कैसा स्तर है। और लोग कहते हैं बड़ी खुशहाली में अपना गांव है, ना कोई भेदभाव यहाँ, ना ही कोई तनाव है। बड़ी खुशहाली में अपना गांव है।